Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Calculus and Analytic Geometry, Mathematics for second year. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Unit 4, Introduction to Analytic Geometry. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Exercise 4.1. By question number 2, find in each of the following distance between given two points, distance between two given points, midpoint of the line segment joining the two points. By A or B के दरमियान आपने फासला निकालना और इसका मिड निकालना. By A or B के दरमियान आपने फासला निकालना और इसका क्या निकालना? मिड निकालना है. By A or B available है, इनका फासला निकालना और मिड निकालना. अब A से B फासला क्योंकि x2 minus x1 का होल स्क्वायर plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर ऊपर जैसे जी. After calculation we get this. और मिड पॉइंट निकालने का होता है फर्स्ट जमा फर्स्ट डिवाइड बाय 2, सेकंड जमा सेकंड डिवाइड बाय 2, वी गेट 1 बाय 2 एंड माइनस 3 बाय 2. भजन दो पॉइंट्स अवेलेबल हो तो उनके दरमियान फासला क्या होगा? ए बी वो होगा x2 - x1 का होल स्क्वायर प्लस y2 - y1 का होल स्क्वायर ऊपर जैसे. भाई फर्स्ट में से फर्स्ट निकाल लो, x2 - x1 का होल स्क्वायर प्लस y2 - y1 का होल स्क्वायर ऊपर जैसे. भाई ए बी फासला क्या होगा? x2 - x1 का होल स्क्वायर प्लस y2 - y1 का होल स्क्वायर ऊपर जैसे. ये ए बी का फार्मूला जी. अब सुने मिड निकालना हो तो क्या होगा? फर्स्ट जमा फर्स्ट डिवाइड बाय 2, सेकंड जमा सेकंड डिवाइड बाय 2. भाई मिड किस तरह निकलेंगे? फर्स्ट जमा फर्स्ट डिवाइड बाय 2, सेकंड जमा सेकंड डिवाइड बाय 2. भाई जन ए इज अवेलेबल, बी इज अवेलेबल, ए इज अवेलेबल, बी इज अवेलेबल, तो फासला क्या होगा? फर्स्ट माइनस फर्स्ट, फर्स्ट माइनस फर्स्ट का स्क्वायर प्लस सेकंड माइनस सेकंड का स्क्वायर ऊपर जैसे. By first minus first ka square plus second minus second ka square upar jaise we get 2 under root 29. Mid nikalna first jama first divided by 2, second jama second divided by 2. Minus 8 plus 2 over 2, 3 minus 1 over 2, we get minus 1 minus 3 over 1. C part A is available, B is available. A is available, B is available, so fast kya hoga? First minus first ka square plus second minus second ka square upar jaise. Simplify karne ke baad we get इसको सिंपलीफाई करने स्केलिंग करने के बाद वी गेट ए बी बराबर होगा हल करने के बाद 2 अंडर रूट के अंदर 109 ओवर 3. मिड पॉइंट किस तरह का? फर्स्ट जमा फर्स्ट डिवाइड बाय 2, सेकंड जमा सेकंड डिवाइड बाय 2 एंड आफ्टर लॉन्ग कैलकुलेशन वी गेट माइनस 2 अंडर रूट 5 एंड 7 बाय 3. By then, which of the following points are at a distance of 15 units from the origin? By कहते हैं ये points ये हैं, इनका आपने बताना है किन points का origin से फासला कितना? 15 है जी. By which of the following points are at a distance of 15 units from the origin? ये point P दिया हुआ है, O से P फासला निकाल लो. By O से P, first minus first का square plus second minus second का square, your answer is 15. So the given point is at a distance of 15 units from the origin. So the given point is at a distance of 15 units from the origin. Now P is available. इसको origin से मिलाएंगे तो क्या होगा? First minus first का square plus second minus second का square ऊपर जैसा जी. We calculate ये आएगा 100 plus 200 जी. We simplify this. But then we get our final answer क्या होगा? 10 into under root 2 जी. So the given point is not at a distance of 15 units from the origin. Right? So given point is not at a distance of 15 units from the origin. Now we have this point 1 and 15 OP. O से मतलब origin. तो भाई first minus first का square plus second minus second का square ऊपर जैसे. We simplify, we get 226. 226 का square root. Hence given point is not at a distance of 15 units from the origin. इसका origin से फासला 15 units नहीं है. भाई जिसका answer 15 आएगा वो हम कहेंगे उस point का origin से फासला क्या 15 है. जिसका नहीं आएगा तो हम कहेंगे given point is not at a distance of 15 units from the origin. Now we have P 15 by 2 and 15 by 2. OP first minus first का square plus second minus second का square ऊपर जैसा. भाई simplify करने के बाद we get 15 over under root 2. भाई answer is not pure 15. Hence we can say so the given point is not at a distance of 15 units from the origin. उसका ओरिजिन से फास्टा 15 यूनिट्स नहीं है जी. भजन वी हैव टू पॉइंट्स ए एंड बी. ए के कंपोनेंट एक्स वन वाई वन और बी के कंपोनेंट एक्स टू वाई टू. इनके दरमियान फास्टा निकालना हो तो क्या होगा? फर्स्ट माइनस फर्स्ट का स्केयर प्लस सेकेंड माइनस सेकेंड का स्केयर ऊपर जैसा जी. अगर इसका स्केयर करेंगे तो स्केयर रूट से जान छूट जाएगी. देखें एक्स टू मनफी एक्स वन का होल स्केयर
प्लस वाई टू मनफी वाई वन का होल स्केयर ऊपर जैसा, आप एक्स वन मनफी एक्स टू का होल स्केयर कर दो प्लस वाई वन मनफी वाई टू का होल स्केयर कर दो ऊपर जैसे डाल दो, वो भी सेम होगा। क्यों? क्योंकि ये होगा ना एक्स टू मनफी एक्स वन का होल स्केयर या एक्स वन मनफी एक्स टू का होल स्केयर गिव्स द सेम रिजल्ट। तो दो पॉइंट्स के दरमियान फासला निकालना हो, फर्स्ट में से फर्स्ट निकाल के उसका स्केयर प्लस सेकेंड में सेकेंड निकाल के उसका स्केयर ऊपर जैसा चाहिए। भाई शो दैट द पॉइंट्स ए बी एंड सी आर द वर्टिसेस ऑफ राइट ट्राइंगल, आर द वर्टिसेस ऑफ राइट ट्राइंगल। आपने साबित करना है कि वर्टिसेस किसके हैं जी, राइट ट्राइंगल जी। शो करना है ए बी सी आर द वर्टिसेस ऑफ राइट ट्राइंगल। ए बी भाई दो पॉइंट्स अवेलेबल हो तो फास्ता किस तरह निकालते हो, एक्स टू मनफी एक्स वन का स्केयर प्लस वाई टू मनफी वाई वन का स्केयर ऊपर जैसा चाहिए। भाई ए से बी निकालना हो तो फर्स्ट में से फर्स्ट निकाल के उसका स्केयर प्लस सेकंड में सेकंड निकाल के उसका स्केयर ऊपर जैसा, वी गेट अंडर रूट ट्वेल्व। नाउ बी सी, नाउ बी इज अवेलेबल, सी इज अवेलेबल, तो फर्स्ट में से फर्स्ट निकाल के उसका स्केयर, नाउ वी हैव बी इज अवेलेबल एंड सी इज अवेलेबल, तो बी सी क्या होगा, फर्स्ट में से फर्स्ट निकाल के उसका स्केयर प्लस सेकंड में सेकंड निकाल के उसका स्केयर ऊपर जैसा, ऊपर स्केयर रूट, वी सिंप्लीफाई, वी गेट टू। नाउ ए सी, ए सी वी हैव ए एंड सी, वी हैव ए एंड सी, फर्स्ट में से फर्स्ट निकाल के उसका स्केयर प्लस सेकंड में सेकंड निकाल के उसका स्केयर ऊपर स्केयर रूट, तो वी गेट ए सी, फर्स्ट में से फर्स्ट का उसका स्केयर प्लस सेकंड माइनस सेकंड का स्केयर ऊपर जैसा, वी गेट फोर। अब आप जरा देखेंगे भाईजन, बिकॉज ए बी का स्केयर प्लस बी सी का स्केयर बराबर है, ए बी का स्केयर जमा बी सी का स्केयर इज इक्वल ए सी का स्केयर। भाई ए बी का स्केयर प्लस बी सी का स्केयर किसके बराबर, ए सी का स्केयर, ए सी का स्केयर बराबर है ए बी का स्केयर जमा बी सी का स्केयर। सो बाय पैथागोरस थ्योरम, भाई पैथागोरस थ्योरम सेटिस्फाइड है, हेंस गिवन पॉइंट्स आर द वर्टिसेस ऑफ राइट एंगल ट्रायंगल। भाई सो पैथागोरस थ्योरम इज सेटिस्फाइड, हेंस गिवन पॉइंट्स आर द वर्टिसेस ऑफ राइट एंगल ट्रायंगल। पैथागोरस थ्योरम इज सेटिस्फाइड, हेंस गिवन पॉइंट्स आर द वर्टिसेस ऑफ राइट एंगल ट्रायंगल। जी द पॉइंट्स ए बी एंड सी आर द वर्टिसेस ऑफ आइसोसेलस ट्रायंगल। ये कहते हैं ये जो पॉइंट्स ना ए बी सी आर द वर्टिसेस ऑफ आइसोसेलस ट्रायंगल, ये ए है ये बी है ये सी। आइसोसेलस वो होती है जिसमें दो साइडें बराबर हों, भाई आइसोसेलस वो होती है जिसमें दो साइडें क्या हों जी, बराबर हों। आपने ए बी का फार्मूला निकाला, ए बी का डिस्टेंस फर्स्ट में से फर्स्ट निकाल के उसका स्केयर प्लस सेकंड में सेकंड निकाल के उसका स्केयर ऊपर जैसे, वी गेट अंडर फोर्टी वन जी। नो वी कैलकुलेट बी सी, नो बी इज अवेलेबल, सी इज अवेलेबल, फर्स्ट में से फर्स्ट निकाल के उसका स्केयर सेकंड में सेकंड निकाल के उसका स्केयर ऊपर जैसे, तो वी गेट अंडर फोर्टी वन। आपको पता है सो अबव पॉइंट्स आर द वर्टिसेस ऑफ आइसोसेलस ट्रायंगल, भाई दो साइडें बराबर हैं तो गिवन पॉइंट्स कैन आर द वर्टिसेस ऑफ आइसोसेलस ट्रायंगल। भाई अबव पॉइंट्स के अबव जो है ना साइड्स बराबर हैं, गिवन पॉइंट्स आर द वर्टिसेस ऑफ आइसोसेलस ट्रायंगल। सो अबव पॉइंट्स आर द वर्टिसेस ऑफ आइसोसेलस ट्रायंगल। नाउ द पॉइंट्स ए बी सी एंड डी आर द वर्टिसेस ऑफ पैरेलोग्राम। आपने साबित करना है ये वर्टिसेस किसके हैं, पैरेलोग्राम के। इज दिस पैरेलोग्राम इज ए स्क्वायर, क्या ये पैरेलोग्राम स्क्वायर है। भाई असली तौर पे ये पॉइंट्स हमें जो है ना उसके ऊपर एक ग्राफ पेपर के ऊपर शो करनी चाहिए। एक ए फाइव टू का मतलब है फाइव यूनिट्स अलोंग एक्स एक्सिस एंड टू यूनिट्स पैरेलल टू वाई एक्सिस। माइनस थ्री टू थ्री का मतलब है दो यूनिट्स अलोंग नेगेटिव साइड ऑफ एक्स एक्सिस एंड थ्री यूनिट्स अलोंग वाई एक्सिस। इस तरह आपको चारों पॉइंट्स प्लेन के ऊपर शो करके फिर आपने साबित करना है दी वर्टिसेस ऑफ पैरेलोग्राम, ये पैरेलोग्राम है। फिर कहता है कि इज दिस पैरेलोग्राम इज ए स्क्वायर, क्या ये पैरेलोग्राम स्क्वायर, तो आपने ए बी का फास्टा निकाला। ए बी भाई फर्स्ट में से फर्स्ट निकाल के उसका स्केयर प्लस सेकंड में सेकंड निकाल के उसका स्केयर ऊपर जैसा। भाई फर्स्ट ए बी का मतलब है फर्स्ट में से फर्स्ट निकाल के उसका स्केयर सेकंड में सेकंड निकाल के उसका, ए और बी को लो ना यार, ए और बी लेके उनके दरमियान फर्स्ट में से फर्स्ट निकाल के उसका स्केयर सेकंड में सेकंड निकाल के उसका स्केयर ऊपर जैसा, वी सिंप्लीफाई दिस, वी गेट ए बी बराबर अंडर रूट फिफ्टी जी। नाउ बी सी, भाई ए बी सी डी, नाउ बी सी, नाउ बी और सी ले लें जी। अब बी और सी के कंपोनेंट्स को आपने चूज करना, फर्स्ट में से फर्स्ट निकाल के उसका स्केयर सेकंड में सेकंड निकाल के उसका स्केयर ऊपर जैसा जी, एंड वी गेट अंडर रूट फिफ्टी जी। भाई बी सी का मतलब बी और सी को यूज करना है जी। नाउ सी डी, भाई जन सी डी, सी और डी के कंपोनेंट्स का यूज करें, फर्स्ट में से फर्स्ट निकाल के उसका स्केयर सेकंड में सेकंड निकाल के उसका स्केयर ऊपर जैसा, एंड वी गेट अंडर रूट फिफ्टी जी। इसी तरह भाई जन ए डी, ए डी का मतलब है ए और डी को यूज करना, फर्स्ट में से फर्स्ट निकाल के उसका स्केयर प्लस सेकंड में सेकंड निकाल के उसका स्केयर ऊपर जैसा, एंड वी गेट अंडर रूट फिफ्टी जी। बिकॉज आपको होता है ए बी बराबर है बी सी बराबर है सी डी बराबर है ए डी, चारों बराबर है, सो आमने सामने वाली साइड भी बराबर है, सो ए बी सी डी इज ए पैरेलोग्राम। भाई ए बी सी डी क्या है जी, पैरेलोग्राम है।
वो क्योंकि अगर आमने सामने वाली साइडें बराबर है ना, लेंथ बराबर है, यहाँ तो माशाल्लाह सारी बराबर आ गई नहीं, तो उसने सिर्फ डिमांड की थी पैलाग्राम है, तो वो हमने शो कर दिया पैलाग्राम है जी। नाउ अब जब देखें कि उसने अगली फरमाइश की थी इज द पैलाग्राम स्क्वायर, तो आप अगर इनके डायगनल्स बराबर होंगे ए सी और बी डी बराबर अगर साबित कर दें, ए सी और बी डी बराबर साबित कर दें, अगर वो बराबर होगा तो वही ये जो पैलाग्राम है ये स्क्वायर बन जाएगी जी, ये क्या बन जाएगी, स्क्वायर बन जाएगी जी। नाउ ए सी क्या होगा जी, ए सी होगा एक्स टू ए और सी के फर्स्ट कंपोनेंट लेंगे, ए और सी के कंपोनेंट है एक्स टू मनफी एक्स वन का स्केयर प्लस वाई टू मनफी वाई वन का स्केयर ऊपर जिसमें वी गेट टेन जी, ए सी का फासला क्या निकला, टेन निकला है। नाउ यू कैलकुलेट बी डी, भाई फर्स्ट में से फर्स्ट निकाल के उसका स्केयर प्लस सेकेंड, बी और डी के कंपोनेंट्स ने फर्स्ट में से फर्स्ट निकाल के उसका स्केयर, सेकेंड में सेकेंड निकाल के उसका स्केयर ऊपर जिसमें जी एंड वी गेट टेन, बिकॉज ए सी और बी डी बराबर है, ए सी डायगनल्स बराबर है, दैट इज लेंथ ऑफ द डायगनल्स आर इक्वल, लेंथ ऑफ डायगनल इक्वल है, सो गिवन पॉइंट्स आर द वर्टिसेस ऑफ पैलाग्राम, ये गिवन पॉइंट्स किसके वर्टिस हैं पैलाग्राम के, विच इज आल्सो स्क्वायर, भाई वो क्या शो करेगी, स्क्वायर को शो करेगी, विच इज आल्सो स्क्वायर, वो स्क्वायर होगा जी। भाई जन अगर ए के कंपोनेंट एक्स वन वाई वन और बी के कंपोनेंट एक्स टू वाई टू, इनके दरमियान फासला क्या होगा जी, ए से बी डिस्टेंस क्या होगा, फर्स्ट में से फर्स्ट निकाल के उसका स्केयर प्लस सेकेंड में सेकेंड निकाल के उसका स्केयर ऊपर जजर, भाई फर्स्ट में से फर्स्ट निकाल के उसका स्केयर, भाई एक्स टू मनफी एक्स वन का होल स्केयर प्लस वाई टू मनफी वाई वन का होल स्केयर ऊपर जजर, भाई बेशक एक्स वन मनफी एक्स टू कर लो उसका स्केयर कर लो, वाई वन मनफी वाई टू का होल स्केयर कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि ए मनफी बी का स्केयर और बी मनफी ए का स्केयर बराबर होगा जी। तो ये डिस्टेंस फार्मूला है जी हमारा। नाउ दो पॉइंट्स का मिड निकालना हो तो क्या होगा, फर्स्ट जमा फर्स्ट डिवाइड बाय टू, सेकेंड जमा सेकेंड डिवाइड बाय टू, भाई फर्स्ट जमा फर्स्ट डिवाइड बाय टू, सेकेंड जमा सेकेंड डिवाइड बाय टू, ये मिड निकल आएगा जी। भाई दो पॉइंट्स अवेलेबल हो तो उनका मिड किस तरह निकालते हो, फर्स्ट जमा फर्स्ट डिवाइड बाय टू, सेकेंड जमा सेकेंड डिवाइड बाय टू जी। जी द मिड पॉइंट्स ऑफ द साइड्स ऑफ ए ट्रायंगल आर डी ई एंड एफ जी, भाई एक ट्रायंगल है इसके मिड पॉइंट्स डी ई और एफ दिए हुए हैं जी। फाइंड द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द वर्टिसेस ऑफ द ट्रायंगल, आपने कोऑर्डिनेट्स ऑफ द वर्टिसेस निकालने, भाई ये क्वेश्चन जरा उल्टा है, पहले आपको साइडें देता था और मिड की डिमांड करता था, नो मिड अवेलेबल है, मिड्स अवेलेबल है, उसने कहा वर्टिसेस निकालो जी, भाई नो प्रॉब्लम, फार्मूला वही है भाई, उसने वर्टिसेस की डिमांड की है, मिड्स आर अवेलेबल जी। फर्स्ट कर लें ए हमारे पास है, ए के कंपोनेंट एक्स वन वाई वन, बी के कंपोनेंट एक्स टू वाई टू एंड सी के एक्स थ्री वाई थ्री आर दी रिक्वायर्ड वर्टिसेस ऑफ अ ट्रायंगल, डी ई एंड एफ गिवन हमारे पास आर दी मिड पॉइंट्स ऑफ द साइड्स, देन वी हैव x2 plus x3 divided by 2 is equal to 1, y2 plus y3 divided by 2 is equal to minus 1, x1 plus x3 divided by 2 is equal to minus 4, y1 plus y3 divided by 2 is equal to minus 3, x1 plus x2 divided by 2 is equal to minus 1, or y1 plus y2 divided by 2 is equal to 1. In 2 ko aapne idhar multiply kiya, we get 6 equations. Now subtract 5 from 1. भाई फाइव और वन को ले लेना, फाइव और वन को जी, फाइव और वन को लिया तो वी गेट एक्स थ्री माइनस एक्स वन इज इक्वल टू फोर, इसको सेवन कह दें, एडिंग थ्री एंड सेवन जी, थ्री एंड सेवन वी गेट एक्स थ्री इज इक्वल टू क्या होगा जी, माइनस टू, और एक्स वन किसके बराबर होगा, माइनस सिक्स के जी। भाई हमने इनको हल करके एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री की वैल्यूज निकालनी है जी, भाई पुट दी वैल्यूज ऑफ एक्स थ्री इन वन, वी गेट एक्स टू इज इक्वल टू फोर, यह आपका x1, x2, x3 निकला है। नो सब्ट्रैक्ट 4 फ्रॉम 2 वी गेट y2 मल्टीप्लाई बाय 1 इज इक्वल टू 4, इसको 8 कह दें, एडिंग 600 वी गेट y3 इज इक्वल टू 3 एंड पुट इन 1 पुट इन 2 तो y3 जो निकलेगा वो माइनस 5 जी। अब आपके पास y2 y3 निकला है, इसको 4 में पुट कर देंगे तो y1 निकल आएगा जी, आपका x1 y1 z1 निकला है, x1 x2 x3 निकला है, y1 y2 y3 निकला है, तो a के कंपोनेंट्स क्या होंगे, x1 y1, बी के कंपोनेंट एक्स टू वाई टू और सी के कंपोनेंट एक्स थ्री वाई थ्री जी। अगर चेक करना चाहें ये ठीक है कि नहीं, भाई ए बी का मिड निकालेंगे तो वो जो गिवन है वो निकल आएगा, ए सी का मिड निकालेंगे तो वो जो गिवन है वो निकल आएगा, बी सी का जो मिड निकालेंगे तो वो निकल आएगा जी। भजन देखे ना ए और बी अवेलेबल है, आप एक्स वन जमा एक्स टू डिवाइड बाई टू करेंगे तो इजिकल टू माइनस वन निकलेगा, वाई वन प्लस वाई टू डिवाइड बाई टू करेंगे तो वन निकलेगा, इसी तरह बी सी को पकड़ते हैं एक्स टू प्लस एक्स थ्री डिवाइड बाई टू करेंगे तो वन निकलेगा, वाई टू प्लस वाई थ्री डिवाइड बाई टू करेंगे तो माइनस वन निकलेगा, इस तरह ए सी को पकड़ें एक्स वन प्लस एक्स थ्री डिवाइड बाई टू करेंगे तो माइनस फोर निकलेगा, वाई वन प्लस वाई थ्री डिवाइड बाई टू करेंगे तो माइनस थ्री निकलेगा जी।
भाई जान आपके पास ये छह मसावाते होंगे, तीन एक्स वाली और तीन वाई वाली, टू को क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो छह फिर ये मसावाते आ जाएंगे। अब एक्स वाली जो है ना वो पहली तीसरी और पांचवी है, पहली तीसरी पांचवी है, दूसरी चौथी और छठी आपकी वाई वाली है। पहली तीसरी पांचवी को हल करेंगे एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री निकलेगा, दूसरी चौथी छठी को हल करेंगे वाई वन वाई टू वाई थ्री निकलेगा। जब एक्स वन वाई वन वाई वन टू निकले, एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री निकले, वाई वन वाई टू वाई थ्री निकले तो हमारा टारगेट कंप्लीट हो। सो दी वर्टिसेस, सो रिक्वायर्ड वर्टिसेस आर ए हमारे पास क्या होगा माइनस सिक्स और माइनस वन, बी हमारे पास होगा फोर कोमा थ्री एंड सी हमारे पास होगा माइनस टू कोमा माइनस फाइव। भैया अगर चेक करना हो ये ठीक है या गलत, आप ए बी का मिड निकालें, ए सी का मिड निकालें और बी सी का मिड निकालें, वो जो गिवन मिड्स हैं वो इसके साथ 100% टैली करेंगे जी।